बटुक भैरव ब्रह्म कवच रुद्रयामल तंत्र में वर्णित एक अत्यंत शक्तिशाली और तांत्रिक सुरक्षा कवच है जो बटुक भैरव को समर्पित है। यह कवच बुरी शक्तियों, शत्रुओं, तंत्र मंत्र और मानसिक भय से रक्षा करता है, साधक को यश और समृद्धि प्रदान करता है। यह भैरव तंत्र का हिस्सा है। यह बटुक भैरव ब्रह्म कवच भक्तों को सर्व भय नाश, शत्रु विजय, रोग निवारण और नकारात्मक शक्तियों से सुरक्षा प्रदान करता है। यह तांत्रिक बाधाओं, ग्रह कलेश, मार्केश प्रभाव को कम करने, मानसिक शक्ति बढ़ाने के लिए अत्यंत लाभकारी माना गया है। इस कवच के पाठ मात्र से ही साधक को यश, कीर्ति और भौतिक समृद्धि प्राप्त होती है। इस कवच में मुख्य रूप से अष्ट भैरवों का आवाहन किया जाता है जो 8 दिशाओं से साधक की रक्षा करते हैं। तो चलिए अब हम इस महाशक्तिशाली पाठ को आरंभ करते हैं। ओम श्री गणेशाय नमः। श्री बटुक भैरव ब्रह्म कवचम। श्रीदेव्यो उवाच भगवन् सर्ववेत्तात्वं देवानां प्रीतिदायकं भैरवं कवचं ब्रूहि यदि चास्ति कृपा मयि प्राणत्यागं करिष्यामि यदि नो कथयिष्यसि। सत्यं सत्यं पुनः सत्यं सत्यमेव न संशयः। इत्थं देव्या वचः श्रुत्वा प्रहस्याति स्वयं प्रभुः। उवाच वचनं तत्र देवदेवो महेश्वरः। ईश्वर उवाच बटुके कवचं दिव्यं शृणु मत प्राणवल्लभे। चंडिका तंत्र सर्वस्वं बटुकस्य विशेषतः। तत्र मंत्राध्यक्षरं तु वासुदेव स्वरूपकं। शंखवर्णाद्वयो ब्रह्मा बटुकं चंद्रशेखरः। आपदुद्धारणो देवो भैरवं परिकीर्तितः। प्रवक्ष्यामि समासेन चतुर्वर्गे प्रसिद्धये। प्रणवं कामदं विद्या लज्जाबीजं च सिद्धिदं। बटुकायेति विज्ञेयं महापातकनाशनम्। आपदुद्धारणायेति त्वापदुद्धारणं नृणां। करुद्वयं महेशानि मोहने परिकीर्तितं। बटुकाय महेशानि स्तंभने परिकीर्तितं। लज्जाबीजं तथा विद्यान् मुक्तिदं परिकीर्तितं। 22 मंत्रः क्रमेण जगदीश्वरी। ओम ह्रीं बटुकाय आपदुद्धारणाय कुरु कुरु बटुकाय ह्रीं। ओम अस्य श्री बटुक भैरव ब्रह्म कवचस्य भैरव ऋषिः अनुष्टुप् छन्दः। श्री बटुक भैरवो देवता मम श्री बटुक भैरव प्रसाद सिद्ध्यर्थे जपे विनियोगः। अथ कवचम्। ओम पातु शिरसि नित्यं पातु ह्रीं कंठदेशके। बटुकाय पातु नाभौ चापदुद्धारणाय च। कुरुद्वयं लिंगमूले त्वाधारे वटुकाय च। सर्वदा पातु ह्रीं बीजं बाहवोर्युगलमेव च। षडंग सहितो देवो नित्यं रक्षतु भैरवः। ओम ह्रीं बटुकाय सततं सर्वांगं मम सर्वदा। ओम ह्रीं पादौ महाकालः पातु वीरासनो हृदि। ओम ह्रीं कालः शिरः पातु कंठदेशे तु भैरवः। गणराट पातु जिह्वया मस्तभिः शक्तिभिः सह। दंडपाणिर्गुह्यमूले भैरवी सहितस्तथा। विश्वनाथः सदा पातु सर्वांगं मम सर्वदा। अन्नपूर्णा सदा पातु चांसौ रक्षतु चंडिका। अशिहितांगः शिरः पातु ललाटं रुरुभैरवः। चंड भैरवः पातु वक्त्रं कंठं श्रीक्रोध भैरवः। उन्मत्त भैरवः पातु हृदयं मम सर्वदा। नाभिदेशे कपाली च लिंगे भीषण भैरवः। संघ
मूलाधार भैरवः पातु मूलाधारं च सर्वदा बाहुयुग्मं सदा पातु भैरवो मम केवलं हंस बीजं हृदि पातु सोऽहं रक्षतु पादयोः प्राणपानौ समानं च उदानं व्यानमेव च रक्षन्तु हारमूले च दश दिक्षु समन्ततः प्रणवः पातु सर्वाङ्गं लज्जाबीजं महाभये इति श्री ब्रह्मकवचं भैरवस्य प्रकीर्तितम् चतुर्वर्गे प्रदं नित्यं स्वयं देव प्रकाशितं यः पठेत् शृणुया नित्यं धारयेत् कवचोत्तमं सदानन्दमयो भूत्वा लभते परमं पदं य इदं कवचं देवी चिन्तयेन् मनमुखोदितं कोटिजन्मार्जितं पापं विनश्यति चैतत्क्षणात् जलमध्येऽग्निमध्ये वा दुर्ग्रहे शत्रुसङ्कटे कवच स्मरणाद् देवी सर्वत्र विजयी भवेत् भक्तियुक्तेन मनसा कवचं पूज्ये दधि कामतुल्यस्तु नारीणां रिपूणां च यमोपमः तस्य पादाम्बुजद्वन्द्वं राज्ञां मुकुटभूषणं तस्य भुक्तिं विलोक्य व्यय कुबेरोऽपि तिरस्कृतः अस्य विज्ञानमात्रेण मन्त्रसिद्धिर्न संशयः इदं कवचं ज्ञात्वा यो जपेदैवटुकं नरः नैचाप्नोति फलं तस्य परं नरकमाप्नुयात् मन्वन्तरत्रयं स्थित्वा तिर्यग्योनिषु जायते इह लोके महारोगी दारिद्र्येणातिपीडितः शत्रूणां वशगो भूत्वा करपात्री भवेत् जडः देयं पुत्राय शिष्याय शान्ताय प्रियवादिने कर्पण्यरहितायालं बटुभक्तिरताय च यः परस्मै प्रदाता वै तस्य तस्याति सत्वरम् आयुर्विद्या यशो धर्मं बलं चैव न संशयः इति ते कथितं देवी गोपनीयं स्वयोनिवत् इति श्री रुद्रयामले श्री बटुक भैरव ब्रह्म कवचम श्री भैरवाय चरण अर्पणम अस्तु। यह था भगवान बटुक भैरव का महाशक्तिशाली ब्रह्म कवच। यदि आप अपने जीवन में सकारात्मक परिवर्तन, मानसिक शांति और शत्रुओं से मुक्ति चाहते हैं तो इस कवच का नित्य श्रद्धा पूर्वक पाठ करें। आशा है कि बटुक भैरव की कृपा आप पर और आपके परिवार पर सदा बनी रहेगी। आज के लिए बस इतना ही। धर्म और आध्यात्म से जुड़ी ऐसी ही अन्य जानकारियों के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए ओम शांति।